मैं हूँ निंजा स्टुअर्ट, मुझसे खतरनाक है कोई और? अरे बेटा मुझसे खतरनाक अभी पैदा नहीं हुआ। हाँ तो चलो देखता हूँ कौन है खतरनाक। तुमसे कौन डरता, आना। मेरी कंपनी जापान से, मैं जिसका फेवरेट बाइक हूँ लाइक सब्सक्राइब दोनों कर दो, नहीं तो इसके सामने मेरा बेइज्जती हो जाएगा। और मैं भी तो जापान से आता हूँ, और मैं जिसका फेवरेट बाइक हूँ लाइक सब्सक्राइब दोनों कर दो। मेरा इंजन 998 सीसी का, तुम्हारा कितना का है? अरे यार मेरा भी तो 998 सीसी का। अपन का टॉप स्पीड 400 किमी पर घंटा है, किसी में दाम? अरे यार मेरा तो 300 किमी पर घंटा। क्यों, तुम्हारा हवा निकल गए ना? हाँ ठीक है। 1 लीटर तेल में 12 से 15 किलोमीटर तक माइलेज देता हूँ, और मैं तो 12 से 18 तक देता हूँ। मेरी ऑन रोड प्राइस 20 लाख। स्टार भाई तुम्हारा कितना का है? अरे यार मेरा सुन के तेरा फट जाएगा। अरे तू बोल भी देना, मैं पूरी 80 लाख में आता हूँ। तो दोस्तों आपको क्या पसंद है, सब्सक्राइब कर कमेंट